हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO 9 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो इसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको कुछ छोटी छोटी बातें बताता हूँ, उनको आप ध्यान से सुनिए। देखिए, अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ जो है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है ना, तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको चेक कर लेना है कि आपका ब्लूटूथ जो है वो बंद रहना चाहिए। ठीक है, इसके बाद आपको एक काम और करना है कि देखिए, आपका मोबाइल फ़ोन का जो साइलेंट मोड होता है वो एक्टिवेट अगर होगा तो भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो भी इसे आपको बंद कर देना है। एक काम ये और करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो एयरप्लेन मोड होता है इसे आपको चेक करना है कि कहीं ये चालू तो नहीं है। ये चालू रहता है, इससे भी आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद जो है आपको अपने फ़ोन में ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग चेक करनी है, कहीं ये चालू तो नहीं है। ठीक है, अगर ये चालू हो तो इसे बंद कर देनी। ठीक है, तो ये जितने भी मैंने आपको बता दिए सभी आपको सेटिंग ये बंद कर देनी है। अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग ये स्टेटस बार में यहाँ पे नहीं मिलती है तो आपको करना क्या है। देखिए, आपके फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलती है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलता है, इसके सामने वाला बटन जो है अगर चालू है आपका तो इसे बंद कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से ब्लैक कलर में बंद करके रखना है। तो ये मैंने डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के 2 तरीके बता दिए। ठीक है, तो दोस्तों इन छोटी छोटी बातों का भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है। देखिए, आपको है ना अपने फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रीस्टार्ट कैसे करेंगे, मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन है, पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। प्रॉब्लम क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम होती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो दूर हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो स्पीकर होता है ये इसको स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है। होता क्या है ना कि हम अपने फ़ोन को रेगुलर यूज़ करते हैं तो स्पीकर के अंदर जो है ना थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से साउंड की प्रॉब्लम में दिक्कत आती है। तो आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है, ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है इसमें, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल्स डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ख़राब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन का यहाँ पर जो है सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हमें पता नहीं चलता, और सिस्टम अपडेट ना होने की वजह से हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का सिस्टम आपको कैसे चेक करना है अपडेट है या नहीं है। इसके लिए मोबाइल फोन का इंटरनेट पहले चालू करना है, इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। ठीक है, सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करेंगे तो इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप कर देना, सिस्टम अपडेट हो जाएगा तो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए, आपको अपने फोन को है ना एक बार रीसेट कर देना है। रीसेट आपको तभी करना है जब आपको जरूरत लगती है तभी करना है, अदरवाइज नहीं करना है। ठीक है, तो रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, इसके अंदर सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है, इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा, फोन की स्पीकर की साउंड की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है वो सारा डेटा आपको किसी दूसरे फोन में पहले ट्रांसफर कर लेना है, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपकी फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको पहले से लिख के रख लेना है। तो ठीक है, ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो ये सारे प्रोसेस यूज करेंगे तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना आपके एरिया के पास में, वहां आपको चले जाना, अपने फोन को दिखा देना है। हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस बताए ये मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताएं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की वजह से अगर स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए मेथड से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।